गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून एंड गुड इवनिंग प्यारे बच्चों। इन आवर प्रीवियस लेक्चर वी हैव कंसंट्रेटेड इन मोशन ऑफ अ बॉडी अराउंड अ कर्व्ड पाथ एंड वी ऑल्सो डिस्कस्ड द वेज टू मैक्सिमाइज द वेलोसिटी फॉर अ सेफ टर्न एंड वी हैव स्टडीड दिस पर्टिकुलर थिंग that maximum velocity in the situation depends on under root mu static r and g. Yes, maximum velocity for the safe turn we calculated something like this, and we have discussed this particular thing, how to maximize this particular velocity by increasing coefficient of static friction, and the second way was increasing the radius of the curved path or radius of the turn, you can say. You know, relying on this coefficient of friction when a body is moving on the road is, you know, a bit difficult. We can't rely on this. Kyun? क्योंकि रोड के ऊपर व्हेन द बॉडी इज मूविंग, सी द रोड, इसके ऊपर टायर मूव कर रहा है, एज द टायर विल बी मूविंग, जो टायर है एज इट विल बी यू नो यूज्ड एंड यूज्ड, द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दैट विल वेरी, ओके, एज दैट विल वेरी दैट विल चेंज द मैक्सिमम स्पीड। द अदर थिंग, समहाउ सपोज करो रोड पे वाटर आ गया, रेन हुआ है, वाटर वन सिचुएशन, तो वाटर रोड के ऊपर आने से व्हाट इज हैपनिंग, वी विल बी हैविंग बिटवीन टायर एंड रोड वाटर लेयर, तो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन अगेन विल चेंज एंड इट विल रिड्यूस। कोई एक्सीडेंट हुआ, ओके, एक्सीडेंट होने से इट मे हैपन कि यहां पे कोई मड पीसेस आ गए हैं, मड ऑल्सो विल रिड्यूस द फ्रिक्शन, ऑयल स्पिलिंग दैट ऑल्सो विल रिड्यूस द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन टायर एंड रोड। तो जैसे ही फोर्स ऑफ फ्रिक्शन रिड्यूस होगा तो मैक्सिमम वेलोसिटी फॉर द सेफ टर्न क्या होगा, रिड्यूस कर जाएगा। मीन हल्का सा ज्यादा वेलोसिटी हुआ, देन सम ट्रेजेडी मे हैपन। तो इन ऑर्डर टू गेट द सेफ टर्न विद मोर एंड मोर वेलोसिटी, वी थॉट ऑफ मोर वेज एंड one of the way which reliably can be used to maximize this velocity is banking of roads, banking of roads. What is done in banking of roads? What is done basically in banking of roads, just see. Suppose we have a curved road, flat है. तो how banking is done basically, हम क्या करते हैं? Center side वाला जो part होता है, उसको lower side कर देते हैं, और जो away side वाला part होता है, वहाँ पे road का level raise कर देते हैं. In such a way कि surface of the road makes an angle theta with horizontal, it's okay, and this particular thing help us to increase the maximum value of velocity for the safe turn in a very reliable manner, and also reduces the wear and tear of the vehicles. So let's go ahead to discuss this particular thing, how this helps in increasing the maximum velocity for the safe turn.
Suppose this is the vehicle going on this particular road, going on the banked road, which is having the angle of banking theta. How this angle is helping us to increase the maximum velocity? See that. First of all, I'll be concentrating in basic forces acting in the situation. First is center of mass. Center of mass ke upar lagega vertically down. It's okay. Mg. Mg is weight of body. Now, in response to this Mg, we will be having normal reaction. नॉर्मल रिएक्शन कहां से आएगा? ये जो कॉन्टैक्ट पॉइंट्स हैं हमारे टायर्स के, यहां से और यहां से. तो टोटल नॉर्मल रिएक्शन हमें सेंटर ऑफ मास के ऊपर एक्ट करवा देते हैं नॉर्मल टू द रोड, दैट इज नॉर्मल रिएक्शन. बेसिकली अगर हम नॉर्मल रिएक्शन की बात करें, वन पार्ट ऑफ नॉर्मल रिएक्शन विल बी फ्रॉम हेयर, another part will be from here, jahan bhi contact, because reaction, normal reaction is a contact force. To ye r1 and r2, dono r1 r2 ka sum hai hamara r. Center of mass ke upar humne laga diya normal to the. Now as this body will be moving, ye is tarah se move kar raha hai, is tarah se move kar raha hai, to centrifugal force lagega ya nahi lagega? Yes, centrifugal force will be acting on this particular body, on center of mass. Radially out. It's okay. Parallel to horizontal. Centrifugal force. It will directly be depending on velocity. Mv square by r. R is the radius of turn. It's okay. The third force, which is in the frame, is centrifugal force. Centrifugal force. Mv square by r, radially out, parallel to horizontal, as shown in diagram. Like this. Center of mass ke upar, is tarah se, parallel to horizontal. Ye dhyan rakhna hai. Parallel to road nahi. Parallel to road surface nahi. Parallel to horizontal. Now, ab ye kya karega? Centrifugal force is gaadi ko outward skid karwane ka koshish karega. सेंटर से अवे, ओके. और जब ये स्किड कराने का कोशिश करेगा तो व्हाट विल बी हैपनिंग? कॉन्टैक्ट पॉइंट्स, यहां पे कॉन्टैक्ट लाइन के ऊपर अलोंग द रोड टूवर्ड सेंटर, अलोंग रोड टूवर्ड सेंटर, कौन सा फोर्स आएगा? फोर्स ऑफ फ्रिक्शन. बट ध्यान रहे, कॉन्टैक्ट फोर्स है, इट विल बी अलोंग द रोड. Okay, now for you, I have minimized the sizes so that you are able to observe all the things in single frame. Dekho, what all forces basically are acting? This body is moving like this on the banked road. This theta is angle of banking. Mg vertically down. Mg vertically down. That is weight of body. Then नॉर्मल रिएक्शन, बेसिकली इट इज अ कॉन्टैक्ट फोर्स, नॉर्मल रिएक्शन. तो ये जो टायर आपका कॉन्टैक्ट में है रोड से, यहां से R1 और इस दूसरे टायर पेयर से R2. तो टोटल हमने किया R1 एंड R2. R1 प्लस R2 को हमने R एज्यूम किया सेंटर ऑफ मास के ऊपर. टोटल नॉर्मल रिएक्शन नॉर्मल टू द रोड, दैट इज R, विच इज कॉम्बिनेशन ऑफ दीज बोथ रिएक्शन कमिंग फ्रॉम बोथ द टायर. ओके, नाउ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स. सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या करेगा? रेडियली आउटवर्ड पुल करेगा ऑब्जेक्ट को, इसको स्किड करवाने का कोशिश करेगा बाहर की तरफ. रेडियली आउट पैरेलल टू हॉरिजॉन्टल ये फोर्स लग रहा है, तो इसका एक कंपोनेंट अलोंग द रोड आएगा आउटवर्ड. तो अलोंग द रोड कंपोनेंट जो होगा इसका, वो कंपोनेंट इसको क्या करेगा? स्किड करवाने का कोशिश करेगा. वो उसको स्किड करवाने का कोशिश करेगा तो उसके रिस्पॉन्स में फोर्स ऑफ फ्रिक्शन विल अपियर बाय इटसेल्फ बिटवीन द टायर एंड द रोड. इट्स ओके. This force of friction will protect this particular body from skidding. As component of centrifugal force tries this body to, you know, take away from center. Trying to skid this particular body away from center. Force of friction is protecting. But
ये ध्यान रखना है आप कि ये फोर्स ऑफ फ्रिक्शन कब तक इसको प्रोटेक्ट कर पाएगा। बोलो बोलो, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। देखो आप ये कंपोनेंट आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का इंक्रीजिंग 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 वेलोसिटी के साथ इट विल बी इंक्रीजिंग, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन विल गो ऑन इंक्रीजिंग, फर्दर यू हैव इंक्रीज्ड सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, फर्दर इस कंपोनेंट विल इंक्रीज, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन रेडियली इनवर्ड विल फर्दर इंक्रीज। बट वही बात है ना कि फोर्स ऑफ फ्रिक्शन कैन इंक्रीज अप टू सर्टेन पर्टिकुलर लिमिट, दैट इज फोर्स ऑफ लिमिटिंग फ्रिक्शन। तो उस पर्टिकुलर लिमिट तक ये जो फोर्स है लिमिटिंग फ्रिक्शन तक ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कंपोनेंट्स को, मतलब जो रेडियली आउटवर्ड है चीजें उनको, कंपोनेंट्स ऑफ फोर्सेस ओके, उनको बैलेंस करता रहेगा। बट व्हेन द वेलोसिटी विल बी सच दैट ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कंपोनेंट दिस अलोंग द रोड रेडियली आउट विल बिकम ग्रेटर देन फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, तब ये बॉडी आपका स्किड कर जाएगा। मीन दिस कंपोनेंट, ये जो आउटवर्ड है, दिस हैज टू बी you know, less than or equal to radially inward forces. Now applying the free body diagram terminology and taking all the forces to center of mass of the body. Now this is, you know, to have a proper diagram or to understand the things better, I am creating another diagram. Okay, now it will be center of mass. Now this particular thing will help you to understand all these, you know, forces and component resolution in a better way. Center of mass, I'll be taking only center of mass now. Now forces which are acting on the system, one is mg vertically downward, mg weight of body, centrifugal force, centrifugal forces like this, centrifugal force mv square by r. Okay, normal to road is your r, normal reaction. Force of friction parallel to road, along the road towards center, force of friction f. Now ab dhyan dene wali baat hai ki how the safe turn will be possible. देखो अब अगर हम ध्यान से देखें, बॉडी सेफली यहां से चली जा रही है, हाँ, तो अलोंग द रोड रेडियली हम बात कर रहे हैं, ओके, रेडियली कोई मोशन होगा अगर बॉडी इक्विलिब्रियम में चली जा रही है? नहीं, बिकॉज द बॉडी इज नॉट स्किडिंग। और क्या वो जंप करती हुई चलेगी रोड पे? आंसर इज नो। तो इस डायरेक्शन में भी कोई मोशन नहीं होगा, नॉर्मल टू रोड, दोनों का इक्विलिब्रियम कर दो, वेरी सिंपल थिंग। सी this angle is theta, this angle, if this angle is theta then ye dhyan dein, this angle is theta, this will also be theta, this angle will also be theta. If this angle is theta then component, this component of force of friction, ye f, force of friction is line ke sath angle bana raha hai theta, this component will be f cos. It's okay. Another component of force of friction will be like this. यहाँ पे आएगा. That will be F sine theta. It's okay. Now components of normal reaction. See. What about this angle? ये वाला angle. This angle will be theta. If this is theta, ये आपका नॉर्मल रिएक्शन है, तो दिस कंपोनेंट ऑफ नॉर्मल रिएक्शन क्या होगा? दिस नॉर्मल रिएक्शन इज मेकिंग एंगल थीटा विद दिस, तो दिस विल बी आर कॉस थीटा। ओके, अनदर कंपोनेंट ऑफ आर विल बी दिस अलोंग दिस लाइन, दिस लाइन, एंड दैट विल बी आर साइन ऑफ, इट्स ओके। अब मैं क्या करूंगा, मुझे मोशन के अंदर, मैं मोशन हॉरिजॉन्टल के अलोंग कंसीडर करूंगा एंड वर्टिकल के अलोंग कंसीडर करूंगा, ठीक है? ओके, एंड हाउ सी दैट, नाउ आई विल क्रिएट वन मोर डायग्राम फॉर क्लियरिटी एंड आई विल बी कंसंट्रेटिंग जस्ट इन वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल फोर्सेस, इट्स ओके। नाउ
बैंक ड्रोन, व्हाट ऑल फोर्सेस वर एक्टिंग। अब ये बहुत आपको क्लियर करेगा, देखो दिस इज योर एमजी, इट्स ओके एमजी वेट ऑफ बॉडी, दिस इज योर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एफ सेंट्रीफ्यूगल एंड दिस इज इक्वल टू एम वी स्क्वायर बाय आर, इट्स ओके। नाउ कंपोनेंट ऑफ दिस कंसीडर, दिस वन कंसीडर, नाउ वर्टिकली अप इज आर कॉस थीटा, आर कॉस थीटा, नाउ कम इन दिस टाइम वर्टिकली अप इज आर कॉस थीटा, ओके। नाउ वर्टिकली डाउन एम जी एंड एफ साइन थीटा, एम जी ऑलरेडी आई हैव मार्क्ड, एफ साइन थीटा फोर्स ऑफ फ्रिक्शन का साइन कॉम्पोनेंट, एफ साइन, एफ साइन थीटा, इट्स ओके। नाउ हॉरिजॉन्टली, हॉरिजॉन्टली टुवर्ड सेंटर, वन इज साइन कॉस कॉम्पोनेंट ऑफ फोर्स, अनदर वन इज साइन कॉम्पोनेंट ऑफ नॉर्मल रिएक्शन, दिस वन इज एफ कॉस थीटा, इट्स ओके। नाउ साइन कॉम्पोनेंट ऑफ नॉर्मल रिएक्शन, इट्स ओके आर साइन थीटा, इट्स ओके। अब आराम से पॉज करके कंसंट्रेट करो कि कोई फोर्स लेफ्ट तो नहीं हुआ। देखो मैंने रिएक्शन कंसीडर नहीं किया, बट बोथ कंपोनेंट्स ऑफ नॉर्मल रिएक्शन आई हैव टेकन इनटू अकाउंट, ओके। फोर्स ऑफ फ्रिक्शन वेक्टर आई हैव नॉट टेकन इनटू अकाउंट, बोथ द कंपोनेंट्स ऑफ फोर्स ऑफ फ्रिक्शन आर कंसीडर्ड। नाउ इफ द सेंटर ऑफ मास इज इन इक्विलिब्रियम, व्हाट ऑब्वियस, द बॉडी विल बी इन इक्विलिब्रियम, द बॉडी विल नॉट स्किड रेडियली आउटवर्ड, ठीक है, समझ में आया। नाउ इन वर्टिकल डायरेक्शन एज देयर इज नो मोशन, क्योंकि अगर बॉडी स्टेबल जा रही है तो वर्टिकल में कोई मोशन नहीं होगा, तो इफ देयर विल नॉट बी एनी मोशन देन दिस आर कॉस थीटा शुड बी इक्वल टू एफ साइन थीटा प्लस एम जी, इट्स ओके कंसीडरिंग मोशन अलोंग वर्टिकल, देयर इज नो मोशन अलोंग वर्टिकल, यस और नो, एज देयर इज नो मोशन अलोंग वर्टिकल डायरेक्शन, तो वॉट शुड बी देयर, vertically down forces should be cancelling vertically upward forces, mean this r cos theta should be equal to f force of friction sine of theta plus mg, it's okay. Now I can reshuffle and write it like this, r cos of theta minus, मैं इसको इधर लेके आ रहा हूं, force of friction is mu times r, coefficient कौन सा आएगा, I am talking for not skidding वाला केस, body is not skidding, body skid नहीं कर रहा है, body is stable, तो coefficient of static friction force mu times normal reaction, force of friction is equal to coefficient of static friction normal reaction, it's okay, this is the thing, into sine of theta is equal to mg, ठीक है। अब यहां से आप normal reaction you can take out, normal reaction, okay, into cos of theta minus coefficient of static friction sine of theta is equal to mg, it's okay. From this particular thing you can get the value of normal reaction, okay, something like r is equal to mg over cos of theta minus mu static
sine of theta. Now name this equation as equation number 1. This thing I am getting by concentrating in motion along vertical. It's okay. Now concentrating in motion along horizontal. Just concentrate. Motion along horizontal. Now, horizontal ke along ध्यान देने वाली बात है, जब तक फोर्स ऑफ फ्रिक्शन इंक्रीज करता रहेगा उसके कंपोनेंट्स इंक्रीज करते रहेंगे, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स विल नॉट बी एबल टू प्रीडोमिनेट। लेकिन एक टाइम आएगा फोर्सेस ऑफ फ्रिक्शन मैक्सिमम वैल्यू बियर करेंगी कॉरेस्पॉन्डिंग टू सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, तब भी आपका बॉडी स्टेबल रहेगा, ठीक है, तब भी वो स्किड नहीं करेगा। लेकिन अगर आपने सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हल्का सा इंक्रीज किया बियॉन्ड दिस पर्टिकुलर वैल्यू, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन विल नॉट बी एबल टू इंक्रीज और तब आपका बॉडी स्किड कर जाएगा। मीन दिस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स या तो ये जो रेडली इन्वर्ट हैं इनसे कम हो या फिर इनके बराबर हो जाए, मैक्सिमम वैल्यू के बराबर हो जाए। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स शुड नॉट एक्सीड द रेडियली इन्वर्ट फोर्सेस, मीन दिस फोर्स हैज टू बी less than or equal to radially inward forces for a safe turn. It's okay. Now motion along horizontal. Centrifugal force less than and equal to जो radially inward forces हैं कौन कौन सी है, r sin theta plus f cos theta, force of friction cos theta, less than equal to r sin of theta plus force of friction cos of theta. It's okay. Force of friction is equal to mu times r and centrifugal force is mv square by r. Placing value mv square by r less than equal to r sin of theta plus mu static times r then cos of theta, force of friction का value डाल दिया mu times r, ठीक है। अब इसके next step में आप r common ले सकते हो, m v square by r less than equal to r sin of theta plus mu static, r common चला गया ना, cos of theta. It's okay. Now, from equation 1, placing value of r in this equation, number 2. It's okay. Now, placing this value in equation number 2, that is this equation. It's okay. Now, the thing will be mv square by r less than equal to r, that is normal reaction, which will be equal to from the first equation mg over cos of theta minus mu static sine of theta. It's okay. और यहां पे इसके साथ है r, r का वैल्यू डाला तो यहां पे बना साइन ऑफ थीटा, साइन ऑफ थीटा प्लस म्यू स्टैटिक कॉस ऑफ थीटा, ये आपका वैल्यूज बन गया। इट्स ओके। नाउ मास एंड मास गॉन, v r को इधर ले आएंगे अंडर रूट बन जाएगा, v less than equal to मतलब v मैक्सिमम कह सकता हूं कि मैक्सिमम वेलोसिटी फॉर द सेफ टर्न, मैक्सिमम स्पीड फॉर द सेफ टर्न, ओके, फ्रॉम द प्रीवियस रिलेशनशिप दैट इज दिस, ओके, क्या बनेगा देखो जल्दी से, v v मैक्सिमम इट्स ओके इज इक्वल r इधर जाएगा r g, r g v स्क्वायर था अंडर रूट आएगा पूरा कंप्लीट अंडर रूट, क्योंकि v स्क्वायर था तो पावर हाफ कर दी मैंने एंड
दिस विल बी दिस आर जी हो गया और ब्रैकेट के इनसाइड आपको मिलेगा साइन ऑफ थीटा प्लस म्यू स्टैटिक कॉस ऑफ थीटा डिवाइड बाय कॉस ऑफ थीटा माइनस म्यू स्टैटिक साइन ऑफ थीटा। फर्दर यू कैन प्रोसेस इट, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। कॉस थीटा से डिवाइड करो, यू विल बी एबल टू इंडक्ट टैन थीटा। फाइन, कर दें। सी वी मैक्सिम इज इक्वल अंडर रूट आर जी, ठीक है। मैं कॉस थीटा कॉमन लिख देता हूं क्योंकि कैंसिल हो जाएगा। कॉस थीटा इज इक्वल टू साइन थीटा ओवर कॉस थीटा बन गया, दैट विल बी टेन थीटा प्लस म्यू स्टैटिक, इट्स ओके, ठीक है। डिवाइड यहां से कॉस थीटा कॉमन कॉमन, दिस विल बी वन माइनस म्यू स्टैटिक टेन ऑफ थीटा, कॉस थीटा एंड कॉस थीटा कॉमन। फाइनली द थिंग विच यू आर गेटिंग दैट इज वी मैक्सिमम, दैट इज मैक्सिमम स्पीड फॉर द सेफ टर्न इज इक्वल टू आर जी टेन ऑफ एंगल ऑफ बैंकिंग प्लस कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन डिवाइड बाय वन माइनस कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन टेन ऑफ एंगल ऑफ बैंकिंग रेज टू द पावर हाफ, इट्स ओके। दिस इज योर मैक्सिमम वेलोसिटी फॉर द सेफ टर्न व्हेन द बॉडी इज मूविंग ऑन अ बैंक रोड, एंड बैंकिंग यू नो इज एबल टू, इट इज एबल टू सेव द व्हीकल्स अगेंस्ट वियर एंड टीयर ऑल्सो। ओके, वियर एंड टीयर को भी मिनिमाइज कर देता है, क्यों? क्योंकि जब मैक्सिमम वेलोसिटी ज्यादा होगा तो क्या होगा, बार बार ब्रेक नहीं लगानी पड़ेगी, बार बार ब्रेक नहीं लगानी पड़ेगी तो क्या होगा, वियर एंड टीयर बहुत कम होगा। तो बैंकिंग ऑफ रोड इज एबल टू यू नो मिनिमाइज द वियर एंड टियर एंड ऑल्सो इज एबल टू मैक्सिमाइज द वेलोसिटी फॉर सेफ टर्न। नाउ इफ वी डिस्कार्ड फ्रिक्शन, हम सिचुएशन में फ्रिक्शन को कंसीडर ही नहीं करते और सिर्फ बैंकिंग का इफेक्ट हम कंसीडर करें, ओके, ओनली यू नो बैंकिंग इफेक्ट ऑफ बैंकिंग इज टेकन इन टू अकाउंट, देन मैक्सिमम वेलोसिटी जो हमारा बनेगा, मैक्सिमम स्पीड जो हमारा बनेगा, दैट विल बी वी मैक्सिमम, इट्स ओके, इज इक्वल टू आर जी, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन डिस्कार्डेड, मतलब म्यू एस इज इक्वल टू जीरो कह सकते हो, म्यू एस इज इक्वल टू जीरो, इट्स ओके। तो यहां से आपको टेन थीटा मिलेगा, ये टर्म जीरो हो जाएगा, ये वन बचेगा और ये टर्म जीरो हो जाएगा, टेन ऑफ raise to the power half, it's okay, ठीक है। Now maximum velocity without this, now अगर हम किसी पर्टिकुलर सिचुएशन के लिए पर्टिकुलर यू नो वेलोसिटी हमने डिफाइन कर दिया कि व्हीकल का जो मैक्सिमम स्पीड फॉर द सेफ टर्न है वो 200 किलोमीटर पर आवर होना चाहिए, तो देखो फिर एंगल ऑफ बैंकिंग भी हम डिसाइड कर सकते हैं स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स, V maximum square is equal to R G tan of theta. देखो यहां से आपके पास tan theta का angle of banking का value आएगा is equal to tan theta. V maximum square over R G. तो like that आप मैक्सिमम वेलोसिटी के कॉरेस्पॉन्डिंगली एंगल ऑफ बैंकिंग भी फाइंड कर सकते हो। होप द थिंग्स आर क्लियर, ओके। यू नो
डायग्राम्स में बहुत सारी सिचुएशंस मैंने क्लियर कर दी है, तो डिफरेंट डायग्राम्स आई हैव क्रिएटेड ओनली ड्यू टू दिस पर्टिकुलर रीजन। तो अच्छे से अगर समझना चाहते हो चीजों को क्लियर, तो आप भी जितने डायग्राम मैंने बनाए हैं उतने ही डायग्राम सीक्वेंस में बनाना, ओके। एंड दीज यू नो डायग्राम्स आर एबल टू कन्वे द थिंग्स बेटर, ओके, इन कंपैरिजन कि आप वर्ड्स की फॉर्म में लिखो। डायग्राम बनाते चले जाओ, ओके, प्रोग्रेसिवली, ओके, द थिंग्स विल बी इन फ्रंट ऑफ यू। नाउ वी आर एबल टू फाइंड द मैक्सिमम वेलोसिटी फॉर द सेफ टर्न, और उसके बाद वी आर एबल टू कैलकुलेट द एंगल ऑफ बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डिंग टू मैक्सिमम वेलोसिटी, दैट इज ओके। गो थ्रू द कंटेंट इन अ गुड वे, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल। एंड इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ ट्रबल, कोई प्रॉब्लम, कोई भी कंफ्यूजन हो, लेट मी नो अबाउट, ओके, वी विल बी टेकिंग दैट पर्टिकुलर थिंग इन अ स्ट्रक्चर। Thank you. Have a